क्रैकिंग नकल्स कॉज अर्थराइटिस और इंक्रीज द चांस ऑफ हैविंग अर्थराइटिस। क्या ये सच में होता है कि उंगली बजाने से अर्थराइटिस हो जाती है या फिर इसके चांसेस बढ़ जाते हैं? तो नहीं, ऐसा नहीं होता है, यह गलत है, ये एक मिथ है। इस मिथ को ख़त्म कीजिए। तो ये आवाज़ कैसे होती है? हमारे जॉइंट्स के बीच साइनोवियल फ्लूइड प्रेजेंट होते हैं जो कि लुब्रिकेशन देता है जॉइंट को मूवमेंट होने के लिए। उस फ्लूइड में जो है गैस बबल्स बन जाते हैं, जो आवाज़ जब उंगली बजाते हैं तो वो गैस बबल्स बर्स्ट होने की आवाज़ होती है। तो ऐसे और भी मिथ अगर आपके मन में है तो आप मुझे DM कर सकते हैं, आप मुझसे पूछ सकते हैं। थैंक यू।